जी अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। सबसे पहले मेरे व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। और एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें जनाब। आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तो देखिए जी मोटिवेशन मिलती है और हम वीडियो बनाते हैं डेली आपके लिए, और ताकि आप लोग वीडियो को एंजॉय कर सकें और हमें बता सकें और कुछ जो हमें जितना नॉलेज आपके साथ शेयर कर सकें। तो चले जी शुरू करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। ये मौसम हसी और ये बारिश की चंद बूंदें आपको आज दिखाते हैं शेड की चंद खूबसूरती। और ये देखें जी माशाल्लाह, ये आपको मिलवाते हैं जी आज एक एक करके। ये देखें जी, ये है हमारी चांदनी खा रही है, और ये है रिमझिम। और ये हमारा हीरा है, हीरा भी भरपूर खा रहा है। और राजा देखें ऊपर चढ़ा हुआ है, राजा जो है ना छोड़ नहीं रहा है, राजा ऊपर चढ़ा हुआ है। और ये अपनी डाइट खा रहे हैं बेहतरीन तरीके से, इंजॉय कर रहे हैं। तो उसके अलावा आपको अपने शेड में लेके चलते हैं जनाब, जहाँ आपको उम्दा चीज़ें दिखाई जाए। आपको कब तक पहले अपने कबूतरों से मिलवाता हूँ मैं जी। बताओ जनाब, कैसे हो आप लोग हैं? बारिश में फिर इंजॉय कर रहे हो कि नहीं कर रहे? ये देखें जी, बारिश है, दिन है और दिन में अंधेरा हुआ है, बारिश हो रही है रात से, कल से। और ये देखें जी, ये हमारे कबूतर इंजॉय कर रहे हैं। हाँ जी, इंजॉय कर रहे हो जी, इंजॉय मार रहे हैं फुल। और इसके अलावा इसी के नीचे हम आ जाते हैं अगर, तो ये देखें जी, आप कहाँ बैठे हो? ये देखो झूला ले रहा है। ओ भाई साहब, ये आपका खाना है, क्यों ख़राब कर रहे हो इसको? मुझे पता है आपका पेट भरा हुआ भैया, आपने नहीं खाना तो किसी और को तो खाने दो ना। आप हैं, अपनी फीमेल साथी का हिसाब रखाओ। थोड़ा सा बाजरा डाल देता हूँ मैं, नहीं पसंद आ रहा आपको तो ज़ाया तो ना करो, मत रुको, ज़रा सब्र करो। ये देखें जी, ये हमारे पास बाजरा है, ये शायद बाजरा मांग रहा है। और ये मैंने ये बाजरा, ये हाँ जी। तो ये सूरत हाल है जी, खा रहा है माशाल्लाह मज़े से। थोड़ी देर खुला छोड़ देते हैं इसको। और ये हमारे शामू के दो पट्ठे माशाल्लाह, होम ब्रीड, घर की ब्रीड, बहुत आउट क्लास क्वालिटी तैयार हो रही है माशाल्लाह। ये नेक्स्ट ब्रीडर बनेंगे हमारे इंशाल्लाह अजीज़। ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। और ये देखें जी, ये हमारे हो गए जनाब शामू। और ये हमारा है वाइट हीरा, एक ये है और एक उस केज में है और एक हमारा इस केज में है। अब मैं सोच रहा हूँ कि इनके लिए कोई फीमेल्स लाऊं, दो तीन फीमेल्स इनके साथ लगाऊं, ताकि सीज़न फुल आ रहा है, ब्रीड का सीज़न, और मौसम ठंडा है, ये गर्म हुआ है। और आपको शाम के चिक्स दिखाऊं। ये देखें जी माशाल्लाह, ये देखें जी, बहुत अच्छी क्वालिटी में तैयार हो रहे हैं माशाल्लाह। हाँ जी, इधर आओ जनाब। ये भी हमारी होम ब्रीड है, छोटे हैं अभी, बच्चे हैं। और ये चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। ये देखें, तो ये जी खसूसियात ज़िंदगी। और ये देखें जी, और आपको दिखाऊँ अगर, फुल स्टैंडिंग बनाई हुई थी अभी इसने जी। ये देखें जी माशाल्लाह। और ये हमारी फीमेल चेक करें जी, ये नहीं जी, ये हमारी फीमेल है। और ये जी इसको कर देते हैं हम बंद हो जाओ भाई, लेंगे। और ये देखें जी, ये फीमेल है और ये हमारा मेल है। ये चेक करें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। ये मेल घूम रहा है और ये फीमेल घूम रही है हमारी। बहुत प्यारा जोड़ा है ये। अब हमने ये जोड़ा साथ लगाया है, इसका रिज़ल्ट देखेंगे कि बच्चे हमें किस कलर के आते हैं और क्या क्वालिटी आती है। और कुछ ये बच्चे हमारे पास, ये तो एक जोड़ा है हमारा तैयार होने वाला है, और एक पट्ठा है इसमें माशाल्लाह से। इसकी वीडियो आपको फिर किसी दिन तफसील से दिखाएंगे। और ये देखेंगे, ये हमारे नायाब क्लाक के कबूतर। अच्छा, इसके अंदर ये है, इसके अंदर भी बच्चा है जी, वेरी गुड। बच्चे तो दो हैं
बेहतरीन जी कबूतरों, बेहतरीन बेहतरीन ब्रीडें लिए जा रहे हो फिर हैं यार। ऐसे ना क्या करो, ऐसे ना क्या करो, इतनी ब्रीड कहाँ लेके जा रही आप। ये देखें एक इस टोकरी में है और एक पीछे है और एक अंडा इसके पीछे है जो कि नज़र नहीं आ रहा, हमें छुपा दिया है उन्होंने। तो ये जी सूरत हाल है इधर की मौसम की, शामों की। और अब ये देखें जी माशाल्लाह, ये आप पट्ठा देखें, इंतहाई खूबसूरत। अब उसकी दुम जो है तोड़ ली है इसने और ये फीमेल है, क्रीज पे है, दोनों क्रीज पे हैं। ये आप देख सकते हैं जी अपने स्क्रीन पे। ये लें जी माशाल्लाह, चेक करें जी, ये चीज़ है जी माशाल्लाह। अब इनकी ब्रीड का इंतज़ार है, जल्दी जल्दी ब्रीड आए इनकी और आपको दिखाएंगे। वैसे तो माशाल्लाह आज जो है ना हमारे पास हैचिंग इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी, आज शुरू हो जाए या रात को शुरू हो जाए। हल्की हल्की मैं देखा नॉकिंग हो रही है अंडों में, तो वो भी आपको दिखाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। नॉकिंग शॉकिंग बच्चे जितने भी निकलेंगे सब शेयर होगा आपके साथ। तो फ़िलहाल मैंने कहा को छोड़ता हूँ। ये देखें जी एंजॉय, ये देखें माशाल्लाह, साइज़ देखें इसका, माशाल्लाह हाइट देखें, साइज़ देखें। और ये देखें जी ज़बरदस्त क्रीज पे आई हुई है। ये देखें जी इतने भाई हैं मेरे, चेक करें जी माशाल्लाह। और ये क्वालिटी है जी, चेक करें। और बड़े साइज़ का अंडा आता है इसका माशाल्लाह, बड़े बड़े बच्चे आते हैं। और माशाल्लाह आपको दिखाएं, ये देखिए जी ये 2 बच्चे फिर रहे हैं इसके, जोड़ा एक नेक्स्ट सीज़न के लिए भी तैयार हो रहा है। और ये माशाल्लाह जो जो इधर गंदम शंदम गिरी होती है चुग रहे हैं, बहुत अच्छा है। इनको छोड़ा थोड़ी देर इंजॉय करें और आप लोग भी मौसम इंजॉय करें। ले जी मौसम दिखाते हैं आपको। ये मौसम की सूरत हाल है और ये ग्रीनरी चेक करें आप लोग, फुल माशाल्लाह ग्रीन। और ये बेहतरीन और खूबसूरत मौसम है, आप चेक कर सकते हैं अपने अपने स्क्रीन पे, क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। बारिश हुई है, पत्ते रिमझिम और बहुत खूबसूरत मौसम है। और इसी के साथ में हमें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलें और लाजमी चैनल को सब्सक्राइब किया करें। आपको व्यूअर्स इतनी दफ़ा हमने कहा है, तो आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब करेंगे तो हम ज़ाहिर सी बात है फिर उतने मोटिवेट होंगे और वीडियोस नई और नई लाएंगे आपके लिए और इंशाल्लाह अज़ीज़ आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। तो इसके साथ दें इजाज़त, बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।